الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم الحمد لله شكر الحمد لله اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فضل و کرم سے آج ہم مسجد میں اور قرآن عظیم شان کی تکمیل کی مجلس میں بیٹھے ہیں. سارے زبان سے بھی کہیں اور ایک دفعہ آنکھ بند کر کے دل سے اللہ کا شکر ادا کریں. الحمدللہ شکر الحمدللہ. سب سے پہلی بات, قرآن عظیم شان میرے اور آپ کے پاس وہ واحد کتاب ہے دنیا میں جو 100% اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے حق ہے اور سچ ہے. پوری دنیا میں دین اسلام کو اور قرآن عظیم الشان کی دعوت کو پھیلنے کا حق ہے. اس کے علاوہ پوری دنیا میں کسی مذہب کی تبلیغ اور قرآن کے علاوہ کسی کتاب کی تبلیغ کی ہرگز اجازت نہیں ہے. کیوں کہ دنیا میں جو اس وقت سب سے صحیح سچا مذہب ہے وہ صرف دین اسلام ہے, اور دنیا میں کوئی اگر کسی مذہب کی کتاب سچی ہے تو وہ صرف قرآن عظیم الشان. میرے اور آپ کے پاس, ہمارے خوش قسمت بچوں کے پاس یہ سچ موجود ہے. ایک دفعہ ایک مجلس میں, یونیورسٹی کے ایک مجلس اس میں جانا ہوا, یونیورسٹی کے لڑکے لڑکیاں سے ایک لڑکی کی طرف سے پرچی آئی کہ ہم مسلمان تنگ نظر ہیں, ہم دوسرے لوگوں کو مذہب کی ان کے مذہب کی تبلیغ کی اجازت کیوں نہیں دیتے. اس عاجز نے جواب میں یہ عرض کیا, اس لیے کہ دنیا میں جتنے مذاہب ہیں اور ان کی جتنی کتابیں ہیں وہ سب جھوٹ ہیں, وہ سب باطل ہیں, اور اس بات کو ہم نہیں کہتے, دنیا کے غیر مسلم طبقہ بھی اس بات کو مانتا ہے جو پڑھا لکھا ہے دنیاوی اعتبار سے. میرے پیر و مرشد حضرت مولانا پیر حافظ الفقار احمد نشبندی مجددی دامت برکاتہ العالیہ عالم اسلام کے بڑے عظیم رہنما ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ 2000 کے لگ بھگ میں امریکہ میں جانا ہوا تو پتہ چلا کہ امریکہ کے اندر ایک بڑی جگہ پر ایک مجلس منعقد ہوتی ہے اور تمام مذاہب کے پڑھے لکھے لوگ آتے ہیں اور آ کر اپنے مذاہب کی کوئی خاص خاص باتیں کرتے ہیں. لیکن اس کے بعد سے ہوا یہ کہ جتنے مذاہب کے لوگ تھے وہ پڑھے لکھے لوگ آتے, وہ دین اسلام کے خلاف سارے کسی نہ کسی بات میں متحد ہو جاتے اور دین اسلام کے خلاف کوئی نہ کوئی بات کرتے. ہمارے علماء جب جاتے تو ان سے سائنسی سوال کرتے, تو علماء کرام کے پاس جب سائنسی طور پہ جواب نہ ہوتا تو وہ مذاق بناتے, تو اگلی دفعہ علماء کرام نہ جاتے. اور جب ہمارے مسلمان سائنسدان یا اس طرح کے پڑھے لکھے لوگ جاتے تو ان سے روحانیت والے سوال کرتے, ان سے قرآن حدیث کی باریکیوں کے سوال کرتے تو وہ پھنس جاتے. تو وہاں کے علماء کو جب حضرت کو پتہ چلا, حضرت کے پاس روحانی علم بھی ہے, دینی علم بھی ہے اور دنیاوی تعلیم بھی ہے, انجینئر ہیں,
तो जब हजरत को बुलाया उन्होंने, तो हजरत फरमाते हैं बड़े उलमा का हुक्म हुआ तो मैं चला गया। जब उस मजलिस में गया तो मेरे हाथ में आसा था और मेरे साथ जो बैठा हुआ था वो यहूदी मजहब का बंदा बैठा हुआ था। तो उसने कुर्सी का रुख मेरी तरफ फेरा और उस तरह देखना शुरू हो गया। उसने पूछा ये आपके हाथ में क्या है? तो फरमाते हैं मैंने कहा कि ये आसा है। तो उनको पता है कि मूसा अलैहिस्सलाम हाथ में आसा रखते थे और उनके आसा का कुरान अज़ीम शान में खास किस्म का तज़किरा मौजूद है। तो कहने लगे उस दिन वो सारे घबरा गए कि ये आज कैसा एक मौलवी साहब आए हैं कि इनका लिबास उनकी शक्ल सूरत ऐसे है, थोड़े से परेशान से हुए। तो उन्होंने इधर उधर की बातें की, उनसे पूछा कि अगली मजलिस में कोई खास बात बताएं जिस पर हम बहस करें। मेरे पीर मुर्शिद फरमाते हैं कि मैंने मौके को गनीमत जाना और मैंने ये कहा कि इस वक्त इस मजलिस में पूरी दुनिया के मजाहिब के ज़हीन तरीन लोग मौजूद हैं और अपने आप को पढ़े लिखे लोग समझते हैं, तो आइंदा मजलिस में हर मजहब के वाला बंदा वो अपनी मजहब की किताब को जो उसके रब ने उसको अता की है वो उसकी तिलावत करेगा। तो वो जो वहां का जिम्मेदार आदमी था उसने कहा कि मिस्टर अहमद बिल्कुल ये बात ठीक है, अगली दफा सारे अपने अपने मजाहिब की किताब जो उनके रब ने उनको दी है वो उसकी तिलावत करेंगे। हजरत फरमाते हैं जब अगली मजलिस आई तो उसने कहा कि मिस्टर अहमद आपने बात की थी, सबसे पहले आप ही शुरू करें। फरमाते हैं कि मेरे जहन में ये बात आई कि पूरे कुरान का खुलासा सूरह अल-फातिहा में है और फिर सूरह अल-फातिहा को मैंने तिलावत की और उसका इंग्लिश में उसकी तर्जमा करके मैंने उसको बयान किया। उसके बाद यहूदी बैठा हुआ था, उसकी सीट थी, तो यहूदियों का हमारे साथ खुसूसी किस्म का बैर है। तो उसने इंग्लिश में अपनी किताब की तिलावत शुरू कर दी। हज़रत फरमाते जैसे उसने इंग्लिश में तिलावत शुरू की तो मैं खड़ा हो गया, तो मैंने हाथ यूँ किया तो सारे हैरान हो गए कि अभी तो इसने तिलावत शुरू की है, इस बंदे को क्या हुआ? हज़रत फरमाते हैं कि मैंने उसको कहा कि स्पीकर ऑन कर, जैसे ये स्पीकर जब उसने ऑन किया तो उसने कहा मिस्टर अहमद क्या मसला है? हज़रत फरमाते मैंने ये कहा कि भाई उस दिन बात ये हुई थी कि अपने उस मजहब की उस किताब की तिलावत करनी है जो रब ने अता की है। क्या यहूदियों को जो किताब रब की तरफ से मिली थी वो इंग्लिश में मिली थी? जैसे ये बात हुई तो सारी मजलिस में एक अजीब सा सन्नाटा छा गया और वो जो बंदा था जो डायरेक्टर लेवल का बंदा था जो सारे मामला को मैनेज कर रहा था तो उसके हाथ में गलत हजरत फरमाते उसने छोड़ा और सर नीचे कर लिया। कुछ देर बाद उसने सर उठा के कहा कि मिस्टर अहमद वाकई एक तो ये सच है कि दुनिया में इस वक्त अगर रब की अता करदा किताब किसी मजहब वाले के पास मौजूद है वो सिर्फ और सिर्फ मुसलमान है। ये हम नहीं कहते, हमारा पढ़ा लिखा दुनियावी एतबार से जो मुखालिफ है जो हमारा दुश्मन है हमारे हक सच होने को वह भी मानता है। अगर हम हक सच हैं तो हमें ही फैलने फूलने की इजाजत है, झूठ और बातें को कभी कोई इजाजत नहीं देता। और जब इतनी सच्ची किताब मेरे और आपके पास है तो सबसे पहली बात यह है कि इस किताब को मैं और आप भी तिलावत किया करें, मैं और आप भी पढ़ा करें। कितने लोग हैं, कितने लोग हैं कि किताब कुरान अज़ीम शान को खोले हुए छह माह आठवां साल हो गया होगा। मैं एक दावत की नीयत से एक बात करता हूँ, मैं सुबह जब सफर पे निकलने लगा वक़्त बहुत मुख्तसर था मेरे पास, मैंने कुरान उठाया सीने के साथ लगाया चूमा एक सफ़ा पढ़ने बाकी तिलावत की कि आज ज्यादा नहीं कर सकता बाकी जुबानी करूंगा। हम ऐसी बातें तो करते हैं लेकिन खुद कुरान कितना पढ़ते हैं। दूसरी बात, हजरत मौलाना अब्दुल वहीद साहब और उनके मुआविन कारी सुहेल साहब और जितने उलमा इकराम मसाजिद में या मदारिस में काम कर रहे हैं ये सारे हमारे मोहसिन हैं। दुनिया में किसी के साथ सबसे बड़ा एहसान ये है कि आप उसको अल्लाह का घर दिखाएं, उसे आपको दीन की बात सिखाएं। इस दुनिया में मुसलमानों के ऊपर सबसे बड़ा एहसान महबूबे कुल जहां हुजूर खातमुन नबीजी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है और वो यही एहसान किया कि अल्लाह का कुरान सिखाया, अल्लाह का दर्द सिखाया, अल्लाह की मोहब्बत सिखाई। तो ये सारे उलमा इकराम कुर्रा इकराम ये हमारे मोहसिन हैं।
इनके साथ हमारे दिलों में अदब इकराम होना चाहिए, मोहब्बत होनी चाहिए। जो नमक हलाली लोग होते हैं ना, नमक हलाली समझते हैं, जो नमक हलाली लोग होते हैं ना, वो अपने मोहसिन के साथ कभी बेवफाई नहीं करते। तो इसलिए नमक हरामी ना बने, नमक हलाली बने, अपने मोहसिनीन का हमेशा दिल से शुक्रिया अदा करते रहा करें। ये लोग और उलमाए किराम, कुर्राए किराम, मसाजिद और मदारिस, ये तीन चीजें ईमान बनाने की, ईमान मजबूत करने की और ईमान बचाने की फैक्ट्रियां। मौलाना अब्दुल वही साहब, कारी सोहेल साहब ने तीन बच्चे नहीं, अल्लाह के अंदर ये कबूल हो गए, ये तीन फैक्ट्रियां तैयार करके इस माशरे को दी है। अब इसको साबित करता हूं कैसे ये फैक्ट्रियां हैं, ईमान की फैक्ट्री है। फैक्ट्री समझते हैं ना, ये कपड़ा बनता है फैक्ट्री में तो बहुत ज्यादा कपड़ा बनता है, वो दो चार जोड़े नहीं बनते। फैक्ट्री में दिन रात काम चल रहा होता है, दिन रात, और वो दिन रात माल तैयार हो रहा होता है। मैं दावत की नीयत से एक बात अर्ज करता हूँ, इस फकीर के हाथ में अल्हम्दुलिल्लाह 7 के लगभग गैर मुस्लिमों ने इस्लाम कबूल किया, और हमारे मदारिस में अल्हम्दुलिल्लाह और जो इस्लाही मजालिस में अल्हम्दुलिल्लाह हजारों की तादाद में लोग फायदा उठाते हैं। इस फकीर को अगर पढ़ाया है इन उलमाए किराम ने, आज जितना ये अगर दीन का काम हो रहा है किसी जगह पे, हमारे एक मदरसा है ऑनलाइन का, उसमें 8 मुल्कों से 500 से ज़ायद ख़वातीन कुरान हदीस पढ़ रही हैं, पूरी दुनिया के 8 मुल्कों से। ये सारा क्रेडिट किसको जाता है, इन हज़रात उलमाए किराम को, इन कुर्राए किराम को। मुझे हमारे एक दिन एक बुजुर्ग फौत हुए, हमारे मौलाना इस्माइल साहब यहाँ मौजूद, उनके वालिद ग्रामी हजरत मौलाना मौलवी सरदार अहमद खान साहब मरहूम रहमतुल्लाह अलैह, इस आजिज ने दूसरी तख्ती हजरत से पढ़ी थी। नूरानी कायदा की दूसरी तख्ती होती है ना, अलिफ लाम हा बा लाम बा, ये वाली तख्ती हजरत से पढ़ी थी। जितना आप ईमान बचाने के पीछे जाएंगे ना, आपको मौलवी, मस्जिद और मदरसा, ये तीन चीजें नजर आएंगी। मुझे किसी ने कहा कि बाहर एक हमारे वर्दी वाले भाई के, इनके घर में मदरसा है, मैं उनसे भी कहूंगा वो खुसूसी तौर पर इस बात को सुने, जिस जगह से मौलवी, मस्जिद और मदरसा खत्म होता है वहां से ईमान खत्म हो जाता है। मस्जिद के मिंबर के आगे बैठ के जिम्मेदारी के साथ बात कर रहा हूं। इस आजिज ने औलिया इकराम की मौजूदगी में, अपने पीर और मुर्शिद की मौजूदगी में, उज़्बेकिस्तान एक मुल्क है, रशिया से आजाद एक मुल्क है, उसका 2 दफा सफर किया। अपनी आंखों से जो देख कर आया हूं, अपने कानों से वो जो वहां सुन के आया हूं, वो बता रहा हूं। वहां अभी भी मसाजिद मौजूद है, मदारिस मौजूद है, 95% मुसलमान है। बाज़ हज़रात ये उनका कहना है कि 98% मुसलमान है, लेकिन हम कम से कम पे जाते हैं। 95% मुसलमानों में से 80-85% मुसलमान सूअर भी खाते हैं, सूद भी खाते हैं। अभी की ताजा, पुरानी बातें नहीं बता रहा हूं, कोई 2-4-5 सदियां पीछे की नहीं, ये ताजा, कोरोना से पहले मेरा आखिरी सफर हुआ था। वहां अब भी मसाजिद मौजूद है, मदारिस मौजूद है, रशिया ने आके मौलवी साहब को खत्म किया, मस्जिद और मदरसे को बंद कर दिया, उनकी बिल्डिंगें वो अब भी मौजूद हैं। आपकी ये मस्जिद का हाल है, मस्जिद के हाल के अंदर अब भी क्लब बने हुए, अपनी आंखों से देख के आया, सुनी सुनाई बात नहीं कर, बार बार ये कह रहा, वो मस्जिद खुद अपनी आंखों से देखी कि ये मस्जिद का हाल है, बड़ी मस्जिद, बहुत बड़ी मस्जिद है, यहाँ पे नमाज होती है, नमाज के बाद सफे हटा देते हैं, मस्जिद के हाल के अंदर मार्केटें बनी हुई हैं, और वहां नंगी लड़कियां, मर्द, औरतें सारे अंदर आके खरीदारी करते हैं मस्जिद के हाल के अंदर। इतनी खूबसूरत मदरसों की बिल्डिंगें हैं, इतनी खूबसूरत कि हमारा ऐवान सदर वगैरह भी इतने खूबसूरत नहीं होंगे, ऐसा नक्शा निगार उन बिल्डिंगों पर। अब भी वो बिल्डिंग उसी तरह खड़ी, सारी बंद है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह उज़्बेकिस्तान के हैं, औलिया नक्शबंद के तकरीबन 20 के लगभग बड़े बड़े औलिया अल्लाह उज़्बेकिस्तान के हैं। उज़्बेकिस्तान के अंदर एक ऐसा कब्रिस्तान भी मौजूद है
जिसमें 1,00,000 मुहद्दिसीन दफन है। और कौन से मुहद्दिस? अल्लाह इकराम के लिए बड़ी अच्छी बात, उस कब्रिस्तान में उस मुहद्दिस को दफन होने की इजाजत होती थी जो जिसका नाम सिर्फ मोहम्मद हो। मिसाल के तौर पे मेरा नाम है मोहम्मद ताहिर सलीम। अब लोग ताहिर सलीम ताहिर कहते हैं उमूमी तौर पर, मोहम्मद तो कोई नहीं कहता। वहां इस तरह नाम होगा मोहम्मद बिन ताहिर, मोहम्मद बिन अब्दुल वहीद, यानी जिसका नाम सिर्फ मोहम्मद होगा और वो मुहद्दिस भी होगा वो उस कब्रिस्तान में दफन हो सकता है। उसमें 1,00,000 मुहद्दिसीन दफन। इमाम तिर्मिजी रहमतुल्लाह अलैह उज़्बेकिस्तान के, इमाम हकीम तिर्मिजी रहमतुल्लाह अलैह उज़्बेकिस्तान के, बू अली सीना साइंस में उसका बड़ा नाम है। हमने वो आलात भी देखे जिस सबसे पहले उसने जो ऑपरेशन के मामला उसने शुरू किए, बू अली सीना ने। ये जो आप आज तो ये टीवी पे बैठ के कहते हैं ना कि यार हम मुसलमानों ने क्या किया, ये तो सब कुछ गैर मुस्लिमों ने, नहीं ये सब झूठ है। तैमूर लंग जिसने आधी दुनिया पे बादशाह के आधी दुनिया को फतह किया वो उज़्बेकिस्तान का, इन सब की जगहों पर मैं खुद हाजिर हुआ। इतना इल्मी मुल्क, इतना रूहानी मुल्क, हमारे औलिया नक्शबंद को जिनको सबसे पहले नक्शबंदी बुजुर्ग कहा गया, उतने साहिब करामत बुजुर्ग थे, हम पहले सिद्दीकी सिलसिले के कहलाते थे, वो लोगों के दिल पे उंगली रखकर अल्लाह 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 3 दफा कहते थे, लोगों को जिस्म के ऊपर अल्लाह अल्लाह लिखा हुआ नजर आता था। हरेक को नहीं, अक्सरियत, बास लोग जब मुराकबा करते जिक्र करते, हमारे यहाँ दिल से अल्लाह अल्लाह का जिक्र किया जाता है, जब वो मुराकबा करते उन्हें अपना दिल के ऊपर नूर से अल्लाह लिखा हुआ नजर आता था, तो लोगों ने उनको कहना शुरू कर दिया नक्शबंद है, यानी लफ्ज़े अल्लाह को, ये फारसी का लफ्ज़ है कि लफ्ज़े अल्लाह को लोगों के दिलों पर नक्श कर लेते, थप्पा लगा दे, मोर लगा देते। इतने मशहूर हुए कि सिद्दीकी सिलसिले को लोग भूल के लोगों ने कहना शुरू कर दिया ये नक्शबंदी है, इसलिए हम अपनी रूहानी नस्बत उनके साथ रखते हैं, जैसे राजपूत अब्बासी, इस तरह हमारी रूहानी नस्बत उनके साथ। इतने बड़े औलिया अल्लाह साहिब इकरामत बुजुर्गों का इलाका, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह मदरसा अल्लाह इकराम के लिए, के वो मदरसा जिसमें इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह 40,000 तलबा को एक वक्त में हदीस पढ़ाते थे, उस मस्जिद में हम थोड़े से दीवाने लोग हैं, तो वहाँ जब मस्जिद में पहुंचे तो हमारे हांग कांग के एक बहुत बुजुर्ग शख्सियत कारी तैयब साहब दामत बरकातुम, उनके हांग कांग में मदारिस में गैर मुस्लिम इलाके में जो मौलवी लोग जहाँ जाते हैं मदरसा मस्जिद बनाते हैं, इन बेचारों को उसमें विरासत में ये चीज़ मिली हुई है, उन्होंने जाके हांग कांग जैसे मुल्क में जाके मदरसा बनाकर 1400 बच्चे उनके मदरसे में हिफ्ज़ पढ़ रहे हैं और आलिम बन रहे हैं, 1400% गैर मुस्लिम ये चाइनीज है हांग कांग वाले, तो वो मौजूद थे, बड़े आलिम थे, बड़े कारी थे और बुजुर्ग शख्सियत थे। तो हमारे साथ जब अंदर वो भी गए तो मुझे दिल में ख्याल पैदा हुआ, मैंने कहा हज़रत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह इस जगह पे 40,000 लोगों को एक वक्त में हदीस पढ़ा दिया, अब वो ये इन चीज़ों को अकल के हिसाब से ना सोचा करें, हम अकल के हिसाब कैसे पढ़ाते, उस वक्त तो स्पीकर होता नहीं था। हर जमाने में अल्लाह अपने बंदों के दिलों में ऐसी बातें डाल देता है, मुकब्बिर 1200 मुकब्बिर हदीस पढ़ के आगे निकल करते थे, कैसे यहाँ मैंने हदीस पढ़ी इन नमल अमाल बिन नियात, वहाँ मुकब्बिर खड़ा हो पीछे मुड़ के कहता इन नमल अमाल बिन नियात, पिछला मुकब्बिर उससे पिछला मुकब्बिर, 1200 मुकब्बिर थे वहां पर। और वो इतनी बड़ी मस्जिद है, उतनी बड़ी जगह है, तो मैंने वहां पे लालच पैदा हुआ दिल में, मौलवी लोग लालची होते हैं रूहानियत के, इश्क मोहब्बत के, कुरान हदीस के, मैंने कहा हजरत हम यहाँ पे ना मैं हदीस की तिलावत करूंगा, सारे उलमा मौजूद हैं, आप इजाजत भी दे दीजिएगा, अरे उस्ताद इमाम बुखारी का आप शागिर्द तो बनते ही हैं, तो मैं शागिर्द बनूंगा, आप सारे शागिर्द बनेंगे, आप उस्ताद बन जाए और हमें यहाँ हदीस पढ़ने का शर्फ मिल जाए। अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ उस जगह पे फकीर ने हदीस वाक की तिलावत भी की, वो मदरसा बंद हो चुका था, हमारे पीर मुर्शिद 91 में आजाद हुआ, हमारे पीर मुर्शिद ने सबसे पहले सफर किया, फिर हजरत शेखुल इस्लाम मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने सफर किया, इस वक्त वहां पर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के मदरसे में उस वक्त 27 तलबा पढ़ते थे पेंट शर्ट में, वहां के मौलवी साहब मुफ्ती आजम के चेहरे पे दाढ़ी नहीं होगी, ये मेहराब है ना, अब जो मस्जिदें थोड़ी बहुत खुली हैं मेहराब में इमामा लटक रहा होगा और एक जुब्बा लटक रहा होगा, जब मौलवी साहब आएंगे पेंट शर्ट में आएंगे वो इमामा उतार के सर पे रखेंगे जुब्बा पहनेंगे तो तब पता चलता अच्छा ये मौलवी साहब है। वहां की जो सबसे नेक औरत जो पर्दा करती है ना,
वो इधर रुमाल लगा के यहाँ बाथरूम के साथ बांध दी, नीचे पेंट शर्ट हो, बहुत खूबसूरत लोग हैं उनके तो, और मर्दों से भी वो नजर की हिफाजत करनी पड़ती, पता नहीं चलता मर्द है औरत है, क्योंकि उनके उनको भी चाइनीज की तरह बाल चेहरे पे कम आते या वो दाढ़ी शेव करते, पता ही नहीं चलता। यानी इतना सारा कुछ होने के बाद रशिया ने आके पता क्या किया, वहां के मौलवी साहब को खत्म कर दिया, जितने मौलवी जिंदा थे सबको जला दिया, गोलियां मार दी, खत्म कर दिया। और वहां के मौलवियों ने जान पे खेल के सिर्फ उनका कलमा बचाया, सिर्फ क्या बचाया, क्योंकि सारे मौलवी के शहीद कर दिए गए थे। और कुछ मौलवी लोगों ने एक्टिंग शुरू कर दी, उन्होंने दाढ़ी कटा दी और वो पागल बन गए, पागल बन गए, इधर उधर जाते तो वो फिर खुफिया तौर पे बच्चों को कलमा सिखाते थे बस, क्योंकि रशिया की तरफ से पाबंदी थी, कुरान पे पाबंदी थी, मस्जिद को बंद कर दिया, मस्जिद को क्लब बना दिया, मदरसे को क्लब बना दिया, बंद कर दिया। तो जब ये मौलवी और मस्जिद और मदरसा खत्म हो गए, ईमान क्या हुआ, अब मेरी बात समझ आई, ये तीन फैक्ट्रियां मौलवी अब्दुल वही साहब ने इस इलाके के लोगों को तीन फैक्ट्रियां दी हैं। अगर हम अपनी नस्लों को बचाना चाहते हैं, अपनी नस्लों को मौलवी मस्जिद और मदरसे के साथ जुड़ना होगा, तावन करना होगा और दिलो जान से इनके लिए दुआएं करनी होगी, आज मेरी और आपकी नस्ल बचेगी, वरना ये नस्ल नहीं बच सकती, ये अच्छे से हम जहन में बैठा लें। उससे अगली बात है, मैं दावत की नीयत से बात करता हूं, अल्लाह वालों की सुबह से अल्लाह वालों से सीखा, मेरा कोई कमाल नहीं है। तीन बच्चे हैं, जिंदा हैं, दो बेटियां एक बेटा, दो बेटे फौत हो गए। जब भी घर में खुशखबरी आई तो उसी वक्त नीयत की कि अल्लाह जो आप बेटा बेटी देंगे, अल्लाह ये मेरे बुढ़ापे का सहारा नहीं है, मेरे बुढ़ापे का सहारा नहीं, अल्लाह ये तेरे दीन के लिए, ये बच्चा बच्ची जो होगा जिंदा होगा मर गया जो कुछ होगा जितनी उम्र पाएगा ये तेरे दीन के लिए वक्फ, नियत की हुई हर बच्चे की बारी में। हमने अपनी औलादों को पैसे कमाने की मशीन बना लिया है, ऐसा ही है ना, जैसे जिसके यहाँ औलाद पैदा होती मुझे यही होता है कि इसको मैं डॉक्टर बनाऊंगा, इसको ये बनाऊंगा, इसको ये बनाऊंगा और पढ़ा लिखा के इसकी अच्छी नौकरी होगी, गाड़ी होगी, घर ये होगा, फला होगा, मेरा बड़ा नाम होगा, मेरे बेटे ने ये कर लिया। इस फकीर ये जब मैं मदरसे में पढ़ता न्याया दाखिल हुआ तो अपनी मर्जी से बड़े जोक शौक से स्कूल छोड़ के गया था, तो तब बक जदा अभी लहबी हूँ, तब कारी साहब कहते थे कल गला करो, तो जब सही नहीं हुआ कारी साहब ने कुर्सी बनाया दीरगोड़ मदरसे में अनवारुल उलूम में, तो अगली दफ़ा घर आके एहतजाज किया कि वापस नहीं जाना, कारी साहब कुर्सी बना दे, तो वाले साहब का पैगाम आया कराची थे कि अब ये मदरसे के दर पर चला गया था, अल्लाह पाक मेरे वालिद साहब को जज़ाए खैर अता फरमाए, उनको मेरी वालदा पर अपनी रहमत हमेशा नाज़िल करते, बहुत बड़ा एहसान किया मेरे वालिद ने मेरे साथ सख्ती करके, एहसान किया, मेरे वालिद का पैगाम आया मदरसे के दर पे चला गया है, अब ये वापस नहीं, जो मर्जी हो जाए ये इधर ही पड़ेगा, वापस नहीं हो सकता। मेरी माँ ने मुझे फौत हो गई, उन्होंने मुझे कहा कि बेटा तेरे अबू नहीं मान रहे, माँ नरम दिल होती है, वो मुझे बहुत समझाती थी, आज मेरी माँ की कब्र पर अल्लाह अपनी रहमतें बरसाए, मेरे वालिद जिंदा हैं, अल्लाह उनकी जिंदगी में बहुत रहमतें बरसाए, मेरे माँ बाप ने मेरे पर बहुत बड़ा एहसान किया, बहुत बड़ा एहसान किया, अल्लाह की कसम बहुत बड़ा एहसान किया, और फिर इन मौलवी साहिबान ने उन दीन वाले लोगों ने बहुत बड़ा एहसान किया। तो अपनी औलाद को पैसा कमाने की मशीन बनाना सोच छोड़ दें। मैं अब्दुल वही साहब के लिए और उलमा के लिए एक बात बताता हूँ, इस्लामाबाद के अंदर मेरे पीर मुर्शिद ने मुझे इजाज़त खिलाफत दी और फरमाया इस्लामाबाद में जाके पिंडी इस्लामाबाद में काम शुरू कर, कोई नहीं जानता था, मेरे दो रिश्तेदार थे, एक मेरी खाला थी एक मेरी भुप्पो रहती थी, मैंने हजरत से कहा हजरत मेरा कोई नहीं जानने वाला वहाँ पर, हजरत ने फरमाया जाओ पिंडी इस्लामाबाद जाके काम करो, बस हमारे हजरत बहुत रोकदार शख्सियत है। अरे इस्लामाबाद के अंदर रहते हुए मेरा एक बेटा है, उसकी उम्र 12 साल, 4 माह के उसका दिल का ऑपरेशन करवाया था, इस बच्चे को 1.5-2 साल की उम्र में माली तंगी की वजह से मिंबरे रसूल के आगे बैठा हूँ, अल्लाह की कसम उसको दूध की जगह पानी में शामिल
जाम शीरी घोल के पिलाया हुआ, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाया, किसी को नहीं बताया। एक दफा रात को उसको नाक से खून आना शुरू, इतना खून आया मैंने समझा कि इसका दिल का मरीज था, इसका दिल का ऑपरेशन कर, मैंने समझा इसका दिल फट गया, इतना ज्यादा इसकी ब्लीडिंग हो रही है। मेरे पास पिम्स हॉस्पिटल में लेके जाने के टैक्सी के लिए पैसे नहीं रहे, रात 11 बजे। मेरी बेगम जब उसको वॉशरूम से लेके बाहर आई तो वो भी रो रही थी बेबसी में, मैं भी रो रहा था। तो मैंने आसमान की तरफ देख के कहा, मैंने कहा या अल्लाह ये तेरे नाम पे वक्त है, तू ले भी लेगा तो मुझे कोई परवाह नहीं। पहले जिस मदरसे में दाखिल हुआ, मौलवी साहब ने ये कहा जो मदरसे के मौतमीम साहब थे कि मुफ्ती साहब मदरसे के उस्ताद भी आप हैं, खादिम भी आप हैं, मदरसे की ये खिदमत है सब आपके जिम्मे, मैं आपको रिहाइश दे सकता हूँ, खाना दे सकता हूँ, मैं आपको पैसे नहीं दे सकता, तनख्वाह नहीं दे सकता। मिंबर रसूल के आगे बैठा, मैंने कहा हजरत मैं सारे काम करूंगा, मैं अल्लाह की रजा के लिए करूंगा, आपकी से तनख्वाह लेने के लिए काम नहीं करूंगा। फिर एक मदरसे में पढ़ाना, उनको खुद मैं मेरी कुर्बानी पर तरस, उन्होंने कहा कि फलान जगह पे जगह है, अब आपको बुला रहे गुजर, आप वहां चले जाए। वहां मेरी 6,000 रुपये तनख्वाह लगी। मुझे मदरसे में ये पता चला कि बाकी उस्तादों को तनख्वाह देते हुए मुस्लिम साहब को परेशानी होती है, और मैं खुद इंतहा दर्जे का परेशान था, माली तंगी थी। उस वक्त घर में थोड़ी वाले साहब की तरह सलकी सलकी होती थी कि ये पीरों के पीछे लग गया, ये मौलवियों के पीछे लग गया, मतलब उमूमन दुनिया में ये चीज़ें होती हैं। लेकिन मेरे वाले साहब ने मेरे साथ बहुत एहसान किया, मेरे दीन के मामला में बहुत मेरे साथ एहसान किए। तो मुझे उधर से भी आजमाइश तंगी आई, तो मैं मौलवी साहब के पास चला गया। मैंने जाके कहा हजरत मुझे ये परेशानी का पता चला है, आप सबसे पहले बाकी उस्तादों को तनख्वाहें दिया करें। तनख्वाहें वही 5,000-6,000 ये तनख्वाह होती थी, और अगर आखिर में कुछ बच गया तो मुझे दिया करें, वरना मुझे ना दिया। तो हमारे हजरत के खलीफा मौलाना कासिम मंसूर साहब, और उन्होंने मुझे यूं करके देखा, तो 5 मिनट देखते रहे, बस मुझे इतना जुमला बोला, मुफ्ती साहब आपको अल्लाह बहुत ज्यादा नवाजेगा। ये बातें मैंने, ये पर्सनल बातें मजमा में बयान नहीं करता हूँ, लेकिन मैंने ये ना हजरात उलमा इकराम मौलाना अब्दुल वहीद साहब की है। इस इलाके में जब मैं आया, इधर से मैं गाड़ी लेके नीचे आ रहा था, तो हैरान हो रहा था कितनी मुश्किल जगह, इतने अजीब हालात, इतना ये दूर जगह है, यहाँ बैठ के ये काम कर रहे हैं। ये मैंने इन हजरात की हौसला तसल्ली के लिए बातें की हैं कि ये उलमा इकराम इस्लामाबाद में जो बैठे उनके लिए अजीब गरीब, यहाँ कोई एक बंदा नहीं होगा जिसने अपने बच्चे को दूध की जगह पानी पिलाया और किसी के आगे हाथ ने फैलाया, कोई एक बंदा उठ के ये दावा नहीं कर सकता। लेकिन हमारा दीन, दीन इस्लाम और यह कुरान कुर्बानी मांगता है। मैं आज इस बात पे फख्र कर रहा हूँ, मुझे एक औरत कहने लगी, मुफ्ती साहब मैंने आपसे मिलना है, मैंने आपको देखना, मैंने आपके सर पे हाथ फेरना है, तो आपकी वजह से मेरा बेटा जो चर्स पीता था, जो शराब पीता था, वो आज 5 वक्त की नमाज और फर्ज जमात के साथ पढ़ता ही पढ़ता, वो तहज्जुद, उसकी तहज्जुद नहीं छूटती। मैंने कहा ये मेरा कमाल नहीं, मैंने कहा बहन हम सामने इस तरह नहीं मिलते। तो कहने लगी अच्छा फिर मैं आपके लिए दुआ करूंगा कि अल्लाह जन्नत में मुलाकात करो। मैंने कहा अगर अल्लाह जन्नत में करवा दे तो ठीक, फिर ठीक है। कहती मैं एक माँ हूं, मैं इसलिए मैं तड़प रही थी। कहने का मकसद सिर्फ ये है, ये तारीफें करना मकसद नहीं, मकसद ये है कि जो ये जो 3 बच्चे हैं ना, ये ईमान की फैक्ट्रियां हैं, पता नहीं किस से कौन कैसे काम लिया जाएगा। मौलाना अब्दुल वहीद साहब यहीं से पढ़ के गए, मस्जिद शुरू की, आज यहाँ बहार बना दी, इतने ज्यादा उलमाए किराम जमा हैं। मैं सारे उलमाए किराम से भी कहूँगा डट के मुखलिस हो के करते रहें, अल्लाह की रहमत, अल्लाह की मदद जरूर, अल्लाह की कसम आके रहती है दुनिया में भी और आखिरत में भी, लेकिन दीन कुर्बानी मांगता है। दूसरी बात, मौलवी अब्दुल वहीद साहब के लिए यहाँ से अगर कोई तावन नहीं करेंगे, अल्लाह की कसम बाहर से आके तावन करेंगे। अगर ये मुखलिस रहेंगे, इनकी नजर अल्लाह पे रहेगी, अल्लाह की मदद जरूर इनके साथ आएगी, लेकिन आपको उठा के साइड में फेंक दिया जाएगा और बाहर से कोई आएगा। आपने 500,000 रुपया ना दिया, आपने हंस मुस्के मुस्कुरा के देख के बात ना किया, अदब मोहब्बत ना किया, तो कोई और करेगा। मक्का वालों ने जब नहीं किया ना, तो मेरे अल्लाह ने मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मदीना के दरवाजे खोल दिए। मक्की जिंदगी के बाद मदनी जिंदगी जरूर आया करती है दीन वालों के लिए। आपने अल्लाह के मोहताज नहीं है, मैं और आप इस मस्जिद मदरसा मौलवी साहब के मोहताज हैं। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हमें मरते दम तक मुखलिस बनकर कार कोठी घर बार के लिए जीना नहीं,
अल्लाह हमें दीन इस्लाम के लिए जीने की तौफीक नसीब फरमाए, हमारी नीयतें ठीक हो जाएं, और आज के बाद मैं मेरी हर चीज अल्लाह के दीन के लिए बस वक्फ हो जाए कि अल्लाह का दीन जिंदा रहे, मैं चला जाऊं जो कुछ हो जाए। अल्लाह का दीन जिंदा रहना चाहिए, इस नीयत से जिए, इस नीयत से चलें, फिर अल्लाह की रहमतों को, अल्लाह की मदद को अपनी आंखों से उतरते देखें। वा आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।